तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं एवीएम कीबोर्ड का, जो कि वायरलेस है। ये है इसका पैक। अब इसको खोलते हैं। ये मुझे Lenovo IdeaPad Slim 5 Ryzen 7 वाला जो मेरा लैपटॉप है उसके साथ गिफ्ट में मिला था। ये देखो, इसके साथ जो है मेरे को एक ये मिला केबल इसकी, जो कि टाइप सी है, देख सकते हो। एंड ये है, ये मेटलिक है और यहाँ से प्लास्टिक बॉडी है इसकी। हाँ, प्लास्टिक है, बाकी ठीक है। अगर आपको किसी भी चीज़ का रिव्यू चाहिए, जैसे लैपटॉप, मोबाइल वगैरह का, तो मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिव्यू डाल दूंगा। ओके।